हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। लेट्स स्टार्ट टुडेज क्लास। डे स्टूडेंट, टुडे वी विल डिस्कस अबाउट द रिमेनिंग पार्ट ऑफ इंडस्ट्री। इट विल बी द लेसन 15। यू कैन सी हियर इंडस्ट्रीज। एंड बिफोर दिस वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट व्हाट इज इंडस्ट्री, रिक्वायरमेंट ऑफ एन इंडस्ट्री, व्हाट इज द रिक्वायरमेंट ऑफ एन इंडस्ट्री एंड the production factor we had discussed about in previous video. What are the requirements and what are the factor of production? In this section we saw raw material. In raw material, labor, machinery, transport system, and these are the important things that we discussed about it. And next topic that I had saw, the types of industry. We are studying in this time the types of industry. Industries are mainly classified into two categories. Okay student, industries are mainly classified into two categories. जो industry है बेटा वो दो classify की जाती है, दो category में। किस किस चीज़ पे base करके? Based on the raw materials used. जो रॉ मटेरियल हम लोग यूज़ करते हैं किसी भी चीज़ को बनाने के लिए, द थिंग्स दैट वी वॉन्ट टू प्रोड्यूस, दैट इज कॉल्ड बेस्ड ऑन द रॉ मटेरियल्स यूज्ड। एंड वी हैड कंप्लीटेड इट इन बेस्ड ऑन रॉ मटेरियल दैट इज यूज्ड। इन दिस सेक्शन थ्री टाइप्स ऑफ इंडस्ट्रीज, three types of industries and three types of categories are here: agro based industries, mineral based industries, forest based industries. Okay, these are the three industries that is the categorized in material based industries. And now today we are going to discuss about based on the scale of operation, based on, depending upon the scale of operation, मतलब कितनी मात्रा में जो है प्रोडक्शन किया जा रहा है ये, या कितना जो है प्रोडक्शन का वर्क किया जा रहा है। सो वी कैन से डिपेंडिंग अपॉन द स्केल ऑफ ऑपरेशन द डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंडस्ट्रीज आर एज फॉलोज। बेटा यहाँ पे जो हम लोग देखने जा रहे हैं वो इंडस्ट्री कौन सी है। दिस इंडस्ट्री is based on scale of production, okay? या इस scale of operation, मतलब वहाँ पे कितने भारी मात्रा में या कितना ज़्यादा production हो रहा है, किस तरीके से operate किया जा रहा है, तो या operate करने में कौन कौन सी चीज़ें, कौन कौन सी मशीनें, या कितने labor, कितना raw material की ज़रूरत पड़ रही है। So on the basis of the operation, we will discuss about the types of industry depending upon the scale of operation. So first of all we will discuss about large scale industries. Large scale industry, beta aap naam se hi isko samajh sakte hain, large scale industry matlab jahan pe sab kuch badi matra mein hota hai. Badi matra mein hone ka matlab hai beta, if we are going to settle the machinery we need big machinery. If we are going to produce, if we want raw material, there is need of raw material in huge quantity. And if we are going to employ the labor in the company, in the industry, we need large number of labor. So it is called large scale industry. Let us see. Yes, student, large scale industries, these industries employ a large number of skilled laborers. बेटा जो ये large industry है इसमें क्या जरूरत पड़ती है, employ a large number of skilled laborers. Skilled का मतलब क्या होता है बेटा, जो कि बिल्कुल कुशल हो अपने काम में, बिल्कुल निपुण हो, दक्ष हो, या आप कह सकते हैं कि कोई भी काम करते हो उसमें गलती बहुत कम निकलती हो, या रॉ मटेरियल का जो वेस्टेज है वो बहुत कम होता हो। सो सच टाइप ऑफ लेबर्स आर कॉल्ड स्किल्ड लेबरर्स।
So this is skilled laborers. These industries employ a large number of skilled laborers. बेटा जो स्किल्ड लेबरर होते हैं, जैसे कि मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि बेटा लकड़ी है ना, लकड़ी जो है यूजलेस पड़ी रहती है और हम सेम टाइप की लकड़ियाँ जो है दो लोगों को देते हैं। एक है बेटा कारपेंटर जो कि हमेशा फर्नीचर का वर्क करता रहता है, वो अपने काम में स्किल्ड है, लेकिन दूसरे साइड पे हम अननोन पर्सन को देते हैं और उससे बोलते हैं कि आप लकड़ी का जो है चेयर बना दीजिए। तो बेटा होता क्या है, देखने को क्या मिलता है हम लोगों को कि जो कारपेंटर है, जो अपने काम में माहिर है, दक्ष है, वो कम से कम लकड़ी का वेस्ट करता है और बेहतर से बेहतर फर्नीचर बना करके हमको देता है। और दूसरी साइड जो अपने फर्नीचर के वर्क को या कारपेंटरशिप के वर्क को वो नहीं जानता है, वो क्या करेगा, लकड़ी जो है पूरा काट करके बेकार कर देगा और कुछ नहीं बना पाएगा। सो या आप कह सकते हैं कि अगर वो बनाएगा भी तो वेस्ट ज़्यादा करेगा, उसमें जो है जो रॉ मटेरियल है वो बहुत ज़्यादा वेस्ट होगा। सो माय डियर स्टूडेंट, वी नीड अ लार्ज नंबर ऑफ स्किल्ड लेबरर्स बिकॉज वी हैव टू प्रोड्यूस द क्वांटिटी, प्रोड्यूस द थिंग्स इन लार्ज क्वांटिटी इन ह्यूज क्वांटिटी। रॉ मटेरियल्स आर यूज्ड इन ह्यूज क्वांटिटीज। बेटा जो रॉ मटेरियल होता है, जब प्रोडक्शन ज़्यादा करना है, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें बनानी है, तो हम लोगों को रॉ मटेरियल की, ज़्यादा से ज़्यादा रॉ मटेरियल की भी जरूरत पड़ेगी। नेक्स्ट इज द फिनिश गुड्स आर प्रोड्यूस्ड इन ह्यूज क्वांटिटीज एंड आर ऑफ हाई वैल्यू। जो फिनिश गुड्स हैं बेटा, फिनिश गुड्स का मतलब क्या होता है, फिनिश गुड्स का मतलब होता है बेटा कि जो चीज़ें बिल्कुल मार्केट में बनने बिकने के लिए रेडी हों, द थिंग्स विच आर रेडी टू सेल इन द मार्केट, दैट इज कॉल्ड finished goods. Finished goods, beta, just for example, this is marker and it is ready. When it was ready to sell in the market, at that time I purchased it. Okay, so you can see here. Next is the finished goods are produced in huge quantity and are of high value. Next is beta. Examples of these industries are the iron and steel industry, shipbuilding industry and automobile industry. Okay student, this industry is large scale industry and larger things are produced here. You can see the example. In this industry, iron and steel industry, shipbuilding industry and automobile industry are falls in this large scale industries. So you can see here the small scale industries. These industries employ fewer people. मतलब इस तरीके की जो इंडस्ट्री है बेटा, इसमें कम से कम लोगों की जरूरत पड़ती है, है ना। यू कैन सी हियर द नेम स्मॉल स्केल इंडस्ट्री, मतलब इसमें बेटा जो प्रोडक्शन का वर्क होता है, इन दिस इंडस्ट्री If we are going to produce something, it will be produced in small quantity in comparison with large scale industry. So these industry employ fewer people, इसमें कम लोगों की जरूरत पड़ती है बेटा। Smaller machines are used as compared to a large scale industry. मतलब जो large scale industry है उसके comparison में हम लोगों को छोटी मशीनों की जरूरत पड़ती है, जिसको कि हम अपने घर में आसानी से लगा सकते हैं। या गारमेंट्स, इन सब में बेटा एग्जाम्पल क्या है इसका, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में गारमेंट्स है बेटा। गारमेंट मतलब क्या होता है बेटा, पोशाक, कपड़े जो हम लोग पहनते हैं, दैट इज टेक्सटाइल इंडस्ट्री। यू कैन से यूटेंसिल्स, बर्तन, प्लास्टिक गुड्स, प्लास्टिक से बनी हुई चीज़ें एंड स्मॉल इलेक्ट्रिकल गुड्स सच एज ओवेंस, टोस्टर्स आर मैन्युफैक्चर्ड इन स्मॉल स्केल इंडस्ट्री। बेटा सच टाइप्स ऑफ थिंग्स आर मैन्युफैक्चर्ड इन स्मॉल स्केल इंडस्ट्री। सो यू कैन सी हियर द कंपैरिजन बिटवीन, यू कैन राइट, यू कैन सी द डिफरेंस बिटवीन द लार्ज स्केल इंडस्ट्री एंड द स्मॉल स्केल इंडस्ट्री। यू कैन सी बाय कंपैरिजन, बाय डूइंग द कंपैरिजन ऑफ बोथ दिस टू। ओके बेटा, सो यू कैन सी हियर वेयर हियर इज the need of larger machine,
बिग मशीन, लार्जर लेबरर, लार्जर क्वांटिटीज ऑफ रॉ मटेरियल एंड इन दिस स्मॉल स्केल इंडस्ट्री फ्यूअर पीपल फ्यूअर वर्कर वी नीड स्मॉल मशीन्स आर नीडेड रॉ मटेरियल इज नीडेड बट इन लेस क्वांटिटी एंड प्रोडक्शन इज ऑल्सो लेस हीयर एंड नाउ माई डियर स्टूडेंट टूडे वी विल डिस्कस अबाउट द लास्ट टॉपिक दैट इज कॉटेज इंडस्ट्रीज बेटा दीज आर स्मॉल इंडस्ट्रीज ये बहुत छोटी छोटी इंडस्ट्री होती हैं यूजली सेटअप बाई द पीपुल ये लोगों के द्वारा बेटा सेटअप कर ली जाती हैं इन देयर होम्स अपने अपने घरों में भी लोग इसको सेटअप कर लेते हैं और अपने अपने घरों में भी इसको चलाते हैं सो बेटा दीज इंडस्ट्रीज यूज सिंपल टूल्स ये जो इंडस्ट्रीज हैं बेटा वो छोटे छोटे टूल्स को यूज करते हैं दे मेक यूज ऑफ द रॉ मटेरियल अवेलेबल लोकली मतलब ये लोग बेटा जो कॉटेज इंडस्ट्री में जो रॉ मटेरियल यूज होता है जो भी आसपास में रॉ मटेरियल पाया जाता है उसी के अकॉर्डिंग जो है ये प्रोडक्शन करते हैं मतलब इनको रॉ मटेरियल के लिए कहीं बहुत दूर जाने की या ट्रांसपोर्टिंग सिस्टम की जरूरत नहीं पड़ती है सो हैंड वुवन कारपेट रग्स रग्स मतलब होता है बेटा कालीन चटाई है ना शॉल्स केन फर्नीचर टॉयज एंड वेरियस हैंडीक्राफ्ट आइटम मतलब हाथ से बनी हुई बहुत सारी चीज़ें इसमें आती हैं ओके हैंडीक्राफ्ट आइटम्स आर मेड इन कॉटेज इंडस्ट्री ओके बेटा सो माय डियर स्टूडेंट इट्स ऑल अबाउट आवर टुडेज क्लास एंड वी विल डिस्कस द रिमेनिंग पार्ट ऑफ दिस लेसन इन दिस लेसन द रिमेनिंग पार्ट इज सम इम्पॉर्टेंट इंडस्ट्रीज इन इंडिया वी विल डिस्कस अबाउट दिस टॉपिक later. So enjoy your day. Thank you. Have a nice day.